ऐसे जानवर जो अपने दुश्मन को बहुत ही बुरी तरह मारते हैं। लेकिन उससे पहले अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। नंबर 1 हनी बी। इनको सबसे ज्यादा खतरा हॉर्नेट से ही रहता है, क्योंकि कुछ हॉर्नेट मिलकर पूरी बी की कॉलोनी को खत्म कर सकती हैं। इसीलिए इन्होंने कमाल का डिफेंस मैकेनिज्म सेट कर लिया है। इसमें जैसे ही कोई हॉर्नेट हनी बी को मारती है तो सभी हनी बी उस पर चिपक जाती हैं, जिसके बाद ये हनी बी इतना तेज वाइब्रेट होती हैं, जिससे कि अंदर इतना ज्यादा टेम्परेचर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से हॉर्नेट मर जाती है। नंबर 2 एमू। दोस्तों एमू दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है जो कि इंसानों पर जानलेवा हमला भी कर सकता है। दरअसल ये हमला तभी करता है जब ये किसी की तेज आवाज के कारण डर जाता है या फिर साथ वाले व्यक्ति के साथ कंफर्टेबल फील नहीं करता। ऐसे में ये किसी भी इंसान की जान तक ले सकता है।